हेलो, गुड इवनिंग। मैं डॉक्टर पंकज सिंह। अभी आपको बताना चाहता हूँ कि जो अभी विंटर की स्टार्टिंग में होने वाले जो फ्लू हैं उसमें से एक सबसे ज़्यादा जो चल रहा है वो खांसी है, जो किसी को फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है जिससे। तो इसके लिए ये प्रिकॉशन है कि जब भी घर से बाहर निकलें तो मास्क डाल के निकलें, क्योंकि स्टार्टिंग में जो विंटर्स होते हैं इसमें क्या होता है कि हवा हमारी ड्राई होती है, वो सीधे गले में टच करती है और हमें एलर्जी होना शुरू हो जाती है। और इसके लिए हम गर्म पानी इंटेक करें और कोशिश करें कि फ्राई कम लें और ठंडा कम लें और कर्ड का भी इस्तेमाल कम करें और अपनी सेहत को हेल्दी रखें।